सो हेलो गाइस, लाइफ में सबसे बेकार क्या होता है बाइकर्स के लिए? सबसे बुरी चीज़ एक्सीडेंट होना, नहीं, बाइक चोरी होना, जो कि यार सबसे बेकार चीज़ होती है किसी भी राइडर या बाइकर के लाइफ में। सो इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू टेल यू गाइस ये कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। सो लेट्स गेट टू द वीडियो। So in this video I am going to tell you guys how to prevent your bike from getting kidnapped, aka stolen. So first thing, नागपुर का वेदर यार अनप्रेडिक्टेबल है। अभी धूप थी, अभी बारिश हो गई, अभी फिर से धूप आ रही है। So for those who don't know why I am making this video, बिकॉज मेरे साथ ऐसा हो चुका है भाई। मेरी बाइक चोरी हुई थी एंड दैट वाज द मोस्ट पेनफुल 2 weeks बिफोर गेटिंग इट बैक। सो टू नो द फुल स्टोरी यू कैन चेक माई वीडियो। आई विल बी लीविंग ए कार्ड टू दैट वीडियो। ओके, डू चेक दैट आउट। फॉर दिस वीडियो आई विल बी शेयरिंग सम टिप्स एंड ट्रिक्स टू हेल्प यू गाइज, जिससे कि आपकी बाइक चोरी ना हो। और ये जो चीज़ें ना, कुछ पेड है कुछ फ्री है, तो आई विल बी डिवाइडिंग दिस वीडियो इन 2 parts. सो फर्स्ट आई विल बी टेलिंग यू few kind of gadgets or tools to help you guys keep your bike safe, and next will be the free funda. So let's get started. So first I want to tell you guys that bikes are like girls, man. Your girlfriend or your wife if you are married. Let me just clean my lens before sorry. तो यार बाइक जो होती है ना, वो अपने बंदी की तरह होती है। आप अपनी बंदी को ऐसे यार, फर्स्ट थिंग इज नेवर लीव योर बाइक अलोन, ओके? So for the guys who are in relationship, are you leaving your girlfriend alone? Run. Run. ऐसा मत करो भाई, कुछ भी हो सकता है। एंड फॉर दोज हू आर सिंगल, भाई तुम लोग का वैसे भी कुछ नहीं हो सकता, तुम लोग भूल जाओ। तो यार अपने बाइक की ना यार एक अलग तरीके से केयर लिया करो यार। अपन क्या करते हैं कि मतलब आलस बहुत आता है ना हम लोग को, तो हम लोग उतना ध्यान नहीं देते हैं कि हाँ भाई छोड़ना ऐसे करते हैं। तो दिस स्मॉल मिस्टेक्स can lead to a big disaster, like which happened with me, and it was kind of my fault, so I paid for it. Yeah, I accepted my mistake. So so the first part of video will be about that safety gadgets, okay? So first gadget on my list is disc lock. तो यार डिस्क लॉक का ये फंडा है ना कि मतलब आप डिस्क लॉक बहुत छोटी सी होती है, यू कैन कैरी दैट इन योर पॉकेट और इन योर बैग, और इट्स एक्चुअली क्वाइट गुड फॉर सेफ्टी रीज़न, बिकॉज यार डिस्क लॉक कर दो तो वैसे भी कोई आपकी बाइक को धक्का मार के तो लेके नहीं जाएगा, ठीक है? तो दैट विल हेल्प यू स्लो डाउन द थीफ। एंड the second thing on my list is brake lock, which sits right in here between your accelerator and brake. It's kind of a disc lock because यार इतने टाइटली वो ब्रेक को दबा के रखता है कि मतलब गाड़ी आगे पुश करना इम्पॉसिबल हो जाता है, ठीक है?
The third thing will be if you are living in apartment, that will help you. It's a chain lock. Okay, so chain lock is basically, if you remember, अगर आपने स्कूल जाते थे साइकिल से तो आपको पता होगा कि एक बड़ी सी चैन से साइकिल को बांध के रखते थे, अगर आपको कहीं याद होगा तो इट्स सिमिलर टू दैट, बट इन दिस केस the chain is lot bigger and heavier, and you can attach it to your pillars in the apartment. You know, it's feels a little awkward, but it's really worth to keep your bike safe. And the fourth thing will be GPS tracker. About the GPS tracker, it depends man. GPS tracker का यार फंडा ये है कि काम की तो चीज़ है, but it's not as reliable as the previous three I mentioned. That's why I mentioned it last on my list, because यार वो तो छोड़ो यार, मैं आपको डिटेल में बाद में बताता हूँ. सो ये तो 4 तरीके हो गए अपने बाइक्स को थोड़ा थीफ को थोड़ा स्लो डाउन करने के लिए, बट ऑल द 4 मेजर्स और ट्रिक्स आई टोल्ड यू आर नॉट 100% श्योर. ठीक है, कि ये आपके मतलब बाइक को चोरी होने से बचा ही लेंगे. ये जो तरीके थे ना, ये सिर्फ आपके जो चोर है उसको थोड़ा सा स्लो कर सकते हैं और आपको थोड़ा सा और ज़्यादा टाइम मिल जाएगा. अब हर एक का मैं आपको एक ये बताता हूँ कि यार इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है. ठीक है, डिस्क लॉक का फंडा ये है कि इसको बहुत इजीली ब्रेक कर सकते हैं. एक हथौड़ा लेके आप मार दो तो ये वैसे ही टूट जाएगा. सेकेंड थिंग, इसकी जो कीज़ होती है वो इजीली रेप्लिकेट कर सकता है थीफ. और सेकेंड थिंग वाज हैंडल लॉक, और नहीं ब्रेक लॉक. ओके, सो ब्रेक लॉक का भी यार सिमिलर फंडा है, इसको भी बहुत इजीली ब्रेक कर सकते हैं. एक उनके पास कटर होता है, वो आपका ब्रेक लॉक कट कर सकते हैं. चैन्स के साथ भी सिमिलर चीज़ हो सकती है, बट इफ़ यू आर गेटिंग अ गुड ग्रेडेड चैन, मतलब थोड़ा सा अच्छे क्वालिटी का, तो थोड़ा सा और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा चोर के लिए उसको तोड़ना. बट यार वर्स्ट के सिनारियो में वो भी टूट जाएगी. फोर्थ थिंग है GPS. इंडिया में भैंसों फ़ोन का सिग्नल ठीक से नहीं मिलता, GPS का क्या घंटा मिलेगा. अगर आपकी बाइक वर्स्ट केस में चोरी भी हो गई तो आपकी किस्मत तो वैसे भी ख़राब है. तो आपको क्या लगता है कि आपका GPS ट्रैकर आपकी हेल्प कर पाएगा इंडिया में? बिकॉज मैंने जितने भी GPS से रिलेटेड ये सुने हैं कि मतलब आपकी बाइक आपको वापस मिल गई, तो वो मोस्ट ऑफ द केसेस में अब्रॉड के थे, अदर कंट्रीज़ में, जहाँ पे GPS पे भरोसा कर सकते हैं. इंडिया में तो यार किसी चीज़ पे भरोसा नहीं कर सकते. तो ये तो हो गई चारों चीज़ें. अब आप देख लो यार कि आपको कौन सी चीज़ें इसमें से जो 4 गैजेट्स थे जो आपके हेल्प में आ सकते हैं. सो नाउ द पार्ट 2 ऑफ द वीडियो. पार्ट 2 यार टोटली फ्री फंडा वाला है. ये बस टिप्स है कि आपको कैसे आप अपनी बाइक को सेफ रख सकते हो. ठीक है, जस्ट अ मोमेंट गाइस, आई विल क्लीन माई वाइजर. Okay. Sorry, I got cold. So first thing is never leave your bike alone. यार कहीं पे भी जहाँ पे मतलब लोग वगैरह नहीं हो या फिर बहुत कम लोग हो, आप पहले तो यार अपनी बाइक वहाँ पे पार्क मत करो. ठीक है, सो दैट द रूल नंबर 1. यू कैन ऑलवेज पार्क योर बाइक इन फ्रंट ऑफ एन सम ATM और ऑफिस या रेस्टोरेंट वगैरह जहाँ पे भी यार CCTV कैमराज हो. सो दैट विल गिव्स यू फ्री की सिक्योरिटी. ठीक है, सो यू कैन ऑलवेज रिलाई ऑन देम बिकॉज दे आर मोस्ट ऑफ द टाइम दे आर वर्किंग. सो यार उसका फ़ायदा उठा लो जो लगाए हुए है किसी और ने. आपके तो पैसे नहीं जा रहे ना, आपकी बाइक की सिक्योरिटी फ्री में आ जा रही है. सो द सेकेंड थिंग इज़ don't park your bike right next to the roads. Okay, if your house is right on the street like I had,
तो यार मैंने वही किया था यार, घर के सामने पार्क करके अंदर चले गया था। मेरे को लगा कि यार इतना बिजी रोड है कौन लेके जाएगा, लेकिन वही सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होती है ना, वही तो इजी होता है रोड पे बाइक पार्क करके जाना चोरों के लिए। बस यार धक्का मार दो निकल जाओ। तो यार वैसा मत होने दो। इफ़ योर हाउस इज़ राइट नेक्स्ट टू द स्ट्रीट यू नीड टू पार्क योर बाइक ऑलवेज इनसाइड। ठीक है, थोड़ी सी यार मेहनत कर लो, बच जाओगे। सो the third thing is what the third thing? Okay, so third thing is if you are using a disc lock, use it on the rear disc. Okay, because if you are locking your front disc, it's good, but उससे क्या होता है ना कि मतलब अगर वो लोग चोर बहुत ज़्यादा शातिर है और बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल है, और अगर वो कोई टेम्पो या ट्रक लेके आ गए, तो इट विल बी क्वाइट ईजी फॉर देम टू लिफ्ट द फ्रंट व्हील एंड गेट योर बाइक लोडेड इन द ट्रक एंड जस्ट बूम। समझ गए ना? तो अगर आप अपने पीछे के डिस्क में लॉक लगाते हो तो इट्स क्वाइट डिफ़िकल्ट फॉर देम टू लिफ्ट। 2 लोग तो लगेंगे, और अगर आपके पास तो एकदम ऐसी एकदम भारी भरकम सी बाइक हो तो यार उनके तो और लग जाएंगे। सो योर बाइक विल बी सेफ। Okay, so the fourth, I guess fourth, yeah, maybe. So fourth tip is lock both the wheels, front and the rear one. तो इससे क्या हो जाएगा ना कि अगर वो तोड़ना भी चाहते हैं तो उनको दोनों तोड़ने पड़ेंगे। Sorry guys, I'm having extreme cold now. तो यार दोनों डिस्क तोड़ने के लिए उनको थोड़ा और मेहनत करना पड़ेगा। और चोर जो होते हैं ना यार, वो बहुत आलसी होते हैं, वो इजी टारगेट ढूंढते हैं और उनको कोई शौक नहीं है कि तुम्हारे वो दोनों डिस्क लॉक तोड़ते बैठेंगे। तो आलस की वजह से वो लोग भी मार खा लेंगे यार। इतना ये मत करो, आप दोनों डिस्क को लॉक करके रखो, आपकी बाइक वैसे ही सेफ हो रहेगी। ओके, सो फिफ्थ विल बी कवर योर बाइक। अब इसके पीछे का फंडा यार बहुत क्लियर है, ठीक है? जो दिखता है वो बिकता है, ये फंडा तो मानते हो। तो चोरों के साथ भी यही है, अगर उनको बाइक दिखेगी ही नहीं आपकी कि आपने उसके अंदर लॉक किया हुआ है नहीं किया हुआ है, ब्रेक लॉक लगाया है, डिस्क लॉक लगाया है, क्या क्या है आपकी बाइक के साथ, तो वो लोग वैसे रिस्क नहीं लेंगे। तो यार अपनी बाइक को कवर करके रखो, छुपा के रखो, बस फिर उसको क्या है, चोर वैसे ही छोड़ देगा यार। उसको लगेगा कि अंदर क्या हो सकता है, अगर पता चला खोलने के बाद एकदम शक्ल का बूम बूम हो गया तो उसका कुछ भी हो सकता है। ओके, सो नेक्स्ट टिप इज what is the next tip? Okay, so if you are using a disc lock, I think it's 6th. Okay, so if you are using a disc lock, उसको उल्टा करके रखो। मतलब आपकी जो की रहेगी ना, मोस्ट ऑफ द टाइम अपन कैसा करते हैं कि बाहर से डिस्क लॉक लगाते हैं, तो उसको ऐसा इन्वर्ट करके लगाओ, अंदर से लगाओ। इट विल बी लिटिल डिफिकल्ट फॉर यू ऑल्सो टू अनलॉक इट, बट इट विल बी मोर डिफिकल्ट फॉर द थीफ इफ ही इज ट्राइंग टू ब्रेक और ओपन दैट लॉक। तो आपके यार चांसेस थोड़े थोड़े पैसे बढ़ जाएंगे, छोटे छोटे चांसेस बढ़ाओ यार, उससे कि आपकी बाइक जो है वो ज़्यादा सेफ रहेगी। ऐसा नहीं है कि मतलब एक 100% कोई शॉर्ट तरीका है यार अपने बाइक को सेफ रखने का, बट ये जो सारे फ्री वाले टिप्स हैं ना, ये थोड़े ज़्यादा बेटर है उन पेड वाले चीज़ों से। सो नेक्स्ट थिंग इज़ 7th, I guess 7th tip is think as a thief। यार हमको तो ऐसा सिखाया नहीं गया, लेकिन यार सोचो थोड़ा सा एक चोर के नज़रिए से कि अगर आप चोर हो और आप धूमथरी वाले, तो यार अगर आपको चोरी करना हो तो आप आपकी खुद की बाइक कैसे कैसे चुरा सकते हो। सो यू विल गेट एन आइडिया अबाउट वेयर यू कैन गो रॉन्ग, सो यू कैन करेक्ट दैट थिंग, सो दैट विल ऑल्सो help you guys keep your bike safe। So yeah, that were my 7 tips free वाले। यार फॉलो करो ये सब टिप्स को, तो मज़ा आएगा यार। अपनी बाइक को यार थोड़ा केयर करो उसकी, यार इतनी महंगी महंगी बाइक्स होती है यार, अपनी इतना प्यार करते हैं यार। और थोड़ा सा खर्चा भी करो यार सेफ्टी चीज़ों पे, जैसे कि डिस्क लॉक ले लो, कोई इतनी महंगी चीज़ तो होती नहीं है। आई विल बी लिविंग ऑल
the links to the product in the description. You can always check that. And yeah, that's it for this video. Hope this video is going to help you guys to keep your bike safe. And if you like this video, give it a thumbs up, and also consider subscribing to my channel, and also hit that bell button so you will be get notification whenever I upload a new video. So, and do share this video with your rider friends to help them also keep their bike safe. Bye bye guys, ride safe, take care, bye. So hi again, and I forgot two things while I was my cat is disturbing me. So I forgot two things while I was shooting the video. The first thing was to always handle lock your bike. Always handle lock your bike, no matter where you are, no matter for how long you are leaving your bike, always handle lock. The second thing I want to tell you guys is that get an insurance, first party good company insurance, because that will give you a little peace of mind if in worst case scenario you lose your bike. So yeah, that's it for this video. Bye again.